अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। कोरोना वायरस की वजह से हुए लॉकडाउन से एनवायरनमेंट को बहुत फ़ायदा हो रहा है। इसकी वजह से दुनिया के सारे फैक्ट्री बंद हो गए हैं, जिसकी वजह से ओजोन लेयर में सुधार होता दिख रहा है। कोरोना वायरस के कहर की वजह से दुनिया भर में फैक्ट्री की गतिविधियां ठप हो गई है। भारत सहित कई देशों में लॉकडाउन हो चुका है। इससे एनवायरनमेंट को बहुत सारे फ़ायदा मिल रहा है। पिछले कई दशकों से पृथ्वी पर हमारी रक्षा कर रही ओजोन लेयर को जो नुकसान पहुंचा रहा था, उसमें कमी आने की इसकी हालत में सुधार आ रहा है। रिसर्च में पता चला है कि केमिकल ओजोन लेयर के नुकसान के लिए जिम्मेदार है। मटेरियल प्रोटोकॉल 1987 के मुताबिक इस तरह के केमिकल के प्रोडक्शन पर बैन लगा है। इन हानिकारक केमिकल्स को ओजोन डिप्लीटिंग पदार्थ अर्थात ओडीएस कहा जाता है। इन पदार्थों की कमी की वजह से दुनिया भर में सकारात्मक एयर सर्कुलेशन बन रहा है, जिसका असर अंटार्कटिका के ऊपर वाले वायुमंडल के हिस्से में भी हुआ है। क्या नुकसान हुआ है, आइए जानते हैं। पृथ्वी इक्वेटर के मुकाबले पोल पर तेजी से अपना चक्कर लगाती है। इस वजह से पोल के ऊपर एक बहुत बड़ा साइक्लोन बन जाता है, जिसे जेट स्ट्रीम कहा जाता है। यह एक प्राकृतिक घटना है, लेकिन ओडीएस पदार्थ इस साइक्लोन में तेजी से केमिकल रिएक्शन करते हुए एक चेन बना लेता है और ओजोन लेयर को नुकसान पहुंचाते हैं। वे इस साइक्लोन को भी साउथ की ओर भेजा करता था। इससे क्लाइमेट चेंज समेत बहुत सारे नुकसान उठाना पड़ता था। जिसका एग्जाम्पल देखें तो हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के जंगलों में लगी भीषण आग की वजह में से एक यह भी बड़ा कारण हो सकता था। मैं आपको क्या क्या खास सुधार हो रहा है नेचर में, वो मैं बताने जा रहा हूँ। इस ओडीएस की कमी से न केवल ओजोन लेयर सुधर रही है, बल्कि अंटार्कटिका के ऊपर का एयर प्रेशर भी सही जगह वापस आने लगा है। उम्मीद की जा रही है कि इससे क्लाइमेट चेंज में सुधार आ सकता है। आइए जानते हैं क्या क्या फ़ायदा और हो रहा है। इस रिसर्च से मेलबर्न यूनिवर्सिटी के ऑर्गेनिक केमिस्ट इयन रे बहुत उत्साहित हुए हैं। इयन रे के मुताबिक इससे ऑस्ट्रेलिया के पास कोरल रीफ इलाके में जो वर्षा होना कम हो गई थी, उसमें सुधार हो सकता है। हालिया बदलाव से वर्षा इस क्षेत्र में पहले की तरह ज़्यादा होने लगेगी, जो पिछले कुछ दशकों में से कम होने लगी थी। साइंटिस्ट इस मामले में अभी किसी प्रकार का जल्दबाजी दिखाना नहीं चाहते। साइंटिस्ट को डर है कि जब इंडस्ट्रियल एक्टिविटीज़ फिर से शुरू हो जाएगी, तब फिर से कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य ओडीएस शुरू होगा और फिर शायद पहले की स्थिति हो सकता है। कोलोराडो बोल्डर यूनिवर्सिटी के अंतरा बनर्जी का कहना है, हम इसे विराम कहना चाहेंगे क्योंकि पुरानी स्थिति वापस आ सकती है। यह ओजोन सुधार और ग्रीन हाउस गैस के बीच एक तरह की एक वार चल रही है। पृथ्वी के वायुमंडल की पहली लेयर ट्रोपोस्फीयर के ठीक ऊपर ओजोन की लेयर है, जो अंतरिक्ष से आने वाले अल्ट्रावायलेट किरण को धरती के सतह तक आने नहीं देती। यह लेयर इक्वेटर के ऊपर 15 किलोमीटर तक फैला हुआ है। अल्ट्रावायलेट किरणों से हमारी आंखें और स्किन को खास तौर पर नुकसान होता है। इस किरणों से लोगों में कैंसर जैसी बीमारी तक हो सकती है। कोरोना के कारण लॉकडाउन से क्या क्या फ़ायदा हुआ है, अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। दुनिया भर में फैक्ट्री के बंद होने से वायुमंडल को नुकसान पहुँचाने वाली गैसों का एमिशन बंद हो गया है। वहीं दूसरी तरह ट्रांसपोर्टेशन बंद होने से पेट्रोल और डीजल के कारण वाहनों से निकलने वाली कार्बन डाइऑक्साइड जैसी गैस निकलना भी बहुत ही कम हो गई है। ऐसे में प्रदूषण का स्तर खास तौर पर महानगरों में अभी से दिखने लगी है। इस बंद से निर्माण कार्य के ठप होने से भी हवा साफ होने लगी है। निर्माण कार्य भी वायु प्रदूषण में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। इसके अलावा वाहनों के शोर से जो ध्वनि प्रदूषण होता था, उसमें भी कमी दिखाई दे रही है। पर्यावरण को इस बंद की वजह से कितना फ़ायदा हो रहा है, इसका आकलन अभी नहीं हो रहा है। फिलहाल सभी का ध्यान दुनिया भर में फैले कोरोना वायरस के खतरे से बचाव पर है। दुनिया भर के साइंटिस्ट इस संकट से निपटने के लिए इस पर जोरों से लगे हुए हैं, लेकिन दुनिया में हो रही नेचुरल एक्टिविटीज़ पर साइंटिस्ट की नज़रें टिकी हुई है। नदियाँ साफ हो रहा है, हवा साफ हो रही है, पंछियाँ भी खिलखिला रही है, आवाज़ साफ साफ आप सुन रहे होंगे।
आशा करता हूँ आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आया होगा। इस तरह की अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मैं फिर और एक नया रोचक वीडियो के साथ आपसे मिलूँगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।